خلائی مخلوق، محکمہ زراعت، محکمہ جذبات ہیز ٹو گو بیک. آرمی اینڈ دی اسٹیبلشمنٹ ہیز ٹو گو بیک ٹو دی بیرکس اینڈ دیٹس ویئر دے بلونگ. اور یہ بیانیاں نواز شریف کا جب تک رہے گا ان کو سپورٹ ہم کرتے رہیں گے. آج صبح کیا ہوا کہ میں مصروف تھی. میں صبح سویرے کوئی 5:30 کے قریب جاگتی ہوں اور تھوڑی دیر کے بعد میں کوئی گھنٹے تک میں فون آن کرتی ہوں، تھوڑا سا دیکھتی ہوں، پھر آف کر دیتی ہوں، بیکاز ایک پھر وہ طوفان بدتمیزی شروع ہو جاتا ہے. آئی جسٹ چیک کہ کوئی بڑی سیریس بات تو نہیں ہوئی، بیکاز پاکستان کے ساتھ ٹائم زون آف کورس ڈفرنس ہے. اور پھر میں صبح کا جو وقت ہے وہ میں اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے اور اپنے کاموں کے لیے لگاتی ہوں. تو یہ میں نے صبح یہ والی نیوز دیکھی، اٹ واز ناٹ اے سرپرائز ٹو می، شوگر ملوں والی. اور پھر دوپہر تک ہو گیا اور میں نے اکثر 11 بجے کے نزدیک میں پسند کرتی ہوں کہ پاکستانی نیوز کوئی آئے. تو آج میری بھی ٹیم نے کوئی مجھے نیوز نہیں دی. میں نے ٹویٹر بھی نہیں چیک کیا، نارملی میں ٹویٹر خود سب چیک بھی نہیں کرتی. مجھے جناب ایک میسج آیا کہ ہیو یو سین دا بی بی سی انٹرویو. تو میں نے کہا جی کون سا بی بی سی انٹرویو، بی بی سی تو میں نے زمانے ہوئے نہیں دیکھا. تو انہوں نے کہا کہ کیا خطرناک، کیا اوف، کیا شیمفل انٹرویو دیا ہے، یہ کر دیا وہ کر دیا. میں نے کہا کون، کس نے، کیا انٹرویو دیا؟ جی مریم نواز نے جو انٹرویو دیا ہے، یہ کیا کہہ دیا ہے، یہ کیا آفت آ گئی ہے. تو انہوں نے یہ بات کی. اچھا ویسے بھی میں تھوڑی سی کام چوری کرتی ہوں جب اردو کا اداریہ آتا ہے، میں ذرا سستی کرتی ہوں، اردو کا اخبار بھی ذرا سلولی پڑھتی ہوں. میں ویٹ کرتی ہوں کہ بلال یا کوئی مجھ کو پڑھ کے سنا دے تو ذرا جلدی پڑھا جاتا ہے. کچھ لوگوں کے اداریہ ہے مست سے کہ نصر جاوید صاحب خفا ہو جائیں گے، ان کا اداریہ میں خود پڑھتی ہوں. لیکن جنرلی اسپیکنگ آئی ڈونٹ فالو اے لاٹ آف اردو نیوز. اور بی بی سی کو تو میں نے بی بی سی بریکفسٹ دیکھنا میں نے بورس جانسن کی پارٹی کی وجہ سے، اور بی بی سی جب میری کتاب بھی آئی تو اس وقت سے بھی میں کافی عرصے سے بی بی سی نیوز تو دیکھتی ہی نہیں. تو جناب مجھے ایک دوست کے کامنٹس آئے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے، وہ کہہ دیا. اچھا میں نے جیو کی نیوز چیک کی، جیو کی یا دا نیوز کی چیک کی، تو اس میں میں نے ہیڈ لائن چیک کی. ہیڈ لائن میں ڈائلگ کورڈ تھا، مجھے اچھا نہیں لگا. مریم نواز نے یہ کہا ہے، یہ ہیڈ لائن کیا ہے؟ میں آپ کو ہیڈ لائن پڑھ کے سناتی ہوں. آئی سو دا ہیڈ لائن، آئی تھاٹ ریلی، میں تو رات کو اتنا ان کو سپورٹ کر رہی تھی اور میں کہہ رہی تھی مریم اتنی زبردست لیڈر بن گئی ہیں اور آج اس نے کیا کر دیا ہے. اچھا جس بندے نے مجھے کنوے کیا انہوں نے بھی بڑے تشویشناک طریقے سے مطلب کنوے کیا. سو ان کی ہیڈ لائن میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں. دیر از اے بریکنگ نیوز جس کی وجہ سے میں ڈسٹریکٹڈ ہوں، اینڈ ویل کم ٹو دیٹ. تو جناب وہ کہتے ہیں، نیوز انٹرنیشنل کی ہیڈ لائن تھی، مریم نواز سیز اوپن ٹو ڈائیلاگ ود ملٹری اسٹیبلشمنٹ اف پی ٹی آئی سینٹ پیکنگ. میں نے ہیڈ لائن پڑھی، مجھے پسند نہیں آئی. آئی واز لائک ریلی. اس کے بعد میں ہمیشہ میں ہیڈ لائن اکثر اگنور کرتی ہوں. اکثر میں آرٹیکلس لکھتی ہوں اور اس کی ہیڈ لائن کچھ اور لگا دیتے ہیں، فارمر وائف آف اینڈ، لیکن عمران کا تو نام ہی نہیں ہے اس میں، کیا ہیڈ لائن دے دی. لیکن چلو، تو میں اب ہیڈ لائنس کو اتنا لفٹ نہیں کراتی، لیکن ہیڈ لائنس آف کورس آر دا یو نو دا مین تھنگ. کلک بیٹی سمجھ لیں، پولنگ پاور ہوتی ہے. اور پھر میں نے نیچے آرٹیکل کی جہاں سے وہ جو سیکنڈ ہیڈ لائن تھی وہ پڑھی. That made more sense. Mariam Nawaz says talks can be initiated with establishment from PDM platform, but within the ambit of constitution and after PTI is removed. Phir maine pura article padha aur usme se maine jo do quotes padhe maine kaha par usme bhi idea of dialogue through the platform of the party mujhe phir bhi dialogue ka word thoda sa takleef hui. Uske baad jana maine Bilal sahab ko phone ki, maine kaha beta aapne mujhe bataya nahi to wo depressed baithe hue the. Acha hua ye ki jab Bilawal Bhutto ka BBC Urdu ka interview aaya to hamari team ke jitne ladke Bilawal ke bade fans hain aur PMLN ke bhi kuch supporters hain jo ke jab Mariam Nawaz khamosh thi to Bilawal ke bade fans the. To aaj maine us din bhi جب میری 2-3 لڑکوں سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے کچھ نے پرسوں میں کہا کہ یہ بلاول نے کیا کر دیا، یہ وہ، یہ دل ٹوٹ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. اچھا اس دن بھی یہی ہوا، آج
मैंने बिलाल से पूछा, तुमने मुझे आर्टिकल का बताया नहीं, बीबीसी में कोई इंटरव्यू आई है, तुमने मुझे ब्रीफ नहीं दी, क्या हुआ है? तो उसने कहा, नहीं मैम, आपका फोन भी ऑफ था तो मैंने सोचा आपको ना बताऊं, आप डिप्रेस हो जाएगी। मैंने कहा, क्यों, मैं क्यों डिप्रेस हो जाऊंगी, पढ़ के सुनाओ। अच्छा, आई वॉज ड्राइविंग, उन्होंने मुझे आर्टिकल पढ़ के सुनाया। दो दफा मैंने कहा, नहीं दोबारा पढ़ो, ये दोबारा लाइन, ये क्या लाइन लिखी है। अच्छा, बिलाल का एक तरीका है कि वो पढ़ता है आर्टिकल और साथ फिर अपना हर जुमले के बाद अपना तजिया भी देता है, बड़ा क्यूट तजिया देते हैं, बड़ा एक्यूरेट तजिया देते हैं। लेकिन वो बहुत सड़ा हुआ बैठा हुआ था, बहुत ज्यादा उसको कोफ्त हो रही थी, एंड आई थिंक वाज गेटिंग इरिटेटेड कि आप तो आजकल बड़ा सपोर्ट कर रही थी और आप मरियम नवाज को बड़ा सपोर्ट करती हैं, और मतलब गुस्से में था। अच्छा, मैंने सुना, मैंने कहा ये मरियम नवाज ने कहा है? कहते मैम, मैंने आपको पढ़ के सुना दिया है तो कहा ही होगा तो लिखा है। अच्छा, मुझे भी थोड़ा सा आई वॉज लाइक ये, मैं भी जरा शॉक में चली गई। मैंने कहा वीडियो निकालो इसका। अच्छा, मुझे भी, इवन दो मैं आपको ये बता रही हूँ, मुझे पता भी है कि आर्टिकल्स जब लिखे जाते हैं और जो लोग बोलते हैं, मेरे साथ रोज ये होता है कि बोला मैंने कुछ होता है, लिख कुछ और देते हैं, आई गेट वेरी इरिटेटेड। फिर भी मैंने सोचा कि नहीं। लेकिन फिर एक जुबैर साहब का भी एक वीडियो चल रहा है कि जी हमें ये धमकियां आ रही है, वो धमकियां आ रही है। मैंने कहा पता नहीं क्या हो सकता है, कोई सीरियस बात हो, कोई बात हो सकता है डील हो गई हो। मेरे दिल में शक हुआ, सच्ची पूछे तो। फिर मैंने वीडियो देखा, और जब मैंने वीडियो देखा तो आप यकीन करें मैंने दो दफा वो वीडियो सुना है, और जो पहली बात मैंने नोटिस की उसमें वो ये थी कि जो आर्टिकल की टोन थी कि वो बड़ी डील डील तो नहीं कि अब वो डायलॉग के लिए राजी, मुझे ये लगा कि वो मरियम नवाज जरा बैक फुट पे चली गई हैं, जरा बैक फुट का बल्कि लफ्ज भी इस्तेमाल होता है वीडियो में, इंटरव्यूअर इस्तेमाल करती हैं। लेकिन ना तो मुझे बड़ा सॉफ्ट वो लगा कि अच्छा मरियम नवाज जरा ठंडी पड़ गई हैं, मरियम नवाज का बयानिया नवाज शरीफ के बयानिए से मुख्तलिफ हो गया। जब मैंने वो वीडियो का क्लिप देखा, पहले मैंने एक क्लिप देखा, और द फर्स्ट थिंग दैट आई नोटिस वाज कि मरियम नवाज को मैंने इतने गुस्से में पहले नहीं देखा। होती हैं वो, बड़ी फोर्सफुल बात करती हैं, लेकिन उनकी आंखों में आई डोंट नो हाउ टू ट्रांसलेट इट, बट हर आईज वर ग्लिटरिंग विद एंगर, शी वाज लिविड। वो उनका हाथ का जो मैनरिज्म था और जो आंखें उनकी, ग्लिटरिंग, एंड शी वाज ट्राइंग टू कंट्रोल हर एंगर, शी वॉज लिविड, आई मीन शी वॉज जस्ट रियली एंग्री। एंड आई थॉट ये इंटरव्यू के दौरान गुस्से में आई है, इंटरव्यू से पहले गुस्से में आई, मतलब वो बैकफुट तो क्या, वो तो किसी रहम की या किसी भी सुलह जू मोड में या मूड में नहीं दिखाई दे रही थी, वो तो फुल ऑन चार्ज ठा ठा करके वो जवाब दे रही है। फिर वो जब इंटरव्यूअर कहती हैं कि नहीं वो बिलावल भुट्टो ने बैक फुट का तो कहा हमारे इंटरव्यू में, तो एकदम से उनको वो स्नैप करती हैं मरियम नवाज और कहती हैं कि रियली, मेरी तो कल रात से बात हुई है, मुझे तो वो बैक फुट पे नहीं लगा, एंड सो शी वॉज राइट देयर, एंड आई थॉट कि जब तक आप वीडियो नहीं देखते हो आपको कन्वे नहीं होता कि कौन इंसान किस मूड में है और क्या बात कर रहा है, एंड सो इट इज इट थिंग्स कैन बी इमेजिन्ड एंड दे कैन बी मिसकॉन्स्ट्रूड, आप उनका मफहूम या उनका इंटरप्रिटेशन ले सकते हो। मैं पाकिस्तानी टेलीविजन चैनल्स नहीं देखती, लेकिन मुझे बिलाल ने बताया कि टीवी चैनल्स पे लोग बहुत अटैक करें, लोग कौन, पीटीआई के लोग अटैक कर रहे हैं, एंड आई थिंक आफ्टर रीडिंग दैट आर्टिकल यस, अटैक का एक मौका मिल गया। मैं होती मरियम नवाज के इर्द गिर्द तो मैं कहती आप रिटन आर्टिकल्स और रिटन जो इंटरव्यूज हैं वो ना दें, पर्टिकुलरली बिलावल की कंफ्यूजन के बाद। लेकिन अच्छी बात है कि एक वीडियो था और वो कंफ्यूजन दूर हो गई। लेकिन द प्रॉब्लम इज कि सुबह जो एजेंडा सेट हो जाता है और सारे प्रोग्राम्स पे वो एजेंडा चलता है, बाय द टाइम इंटरव्यू आता है वो एक पुरानी न्यूज़ हो जाती है। और अभी हम जब ऑन एयर जा रहे थे तो अभी मुझे खबर मिली है कि जो परवेज़ मुशर्रफ साहब के प्रोग्राम, परवेज़ मुशर्रफ साहब के बारे में जिन्होंने जजमेंट दी थी, उनका, वो जो जज साहब हैं उनका कोरोना वायरस से इंतकाल हो गया है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो उनका नाम है जनाब
अगर मैंने सही पढ़ा है जी, पेशावर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस वकार अहमद सेठ डाइड ड्यू टू कोरोना वायरस, ही अवॉर्डेड डेथ सेंटेंस टू मिलिट्री डिक्टेटर इन द ट्रीजन केस। तो ये कुछ देर पहले की न्यूज़ है। मकसद कहने का ये है कि न्यूज़ बड़ी जल्दी से और आती जाती है। इस वक्त पीडीएम में कोई रिफ्ट हो जाए, कोई पीएमएलएन की शीन मीम लाम नून गाफ बन जाए, ये कोशिशें होंगी, ये कोशिशें होंगी। लेकिन आई थिंक कि मैं ये पहले भी कह चुकी हूँ कि ये कोशिशें अब फजूल हैं। जितनी वो गुस्से में नजर आ रही थी, वो किसी सुलह के मूड में नहीं है। इनफैक्ट आई थिंक शी इज़ वेरी इरिटेटेड। पार्ट ऑफ द रीजन कुड बी कि उन्होंने पावर अपनी देखी है कि लोग उनके बयानिया के साथ खड़े हैं। जो गिलगित बल्तिस्तान में उनको रिसेप्शन मिला है वो अनप्रेसिडेंटेड है, और उनको ये भी नज़र आ रहा होगा कि लोग इतने आ रहे हैं, पावर इतनी है, जगह जगह दवाज शरीफ की बातें लोग उनसे पूछते हैं, और फिर भी यहाँ पे सिलेक्शन गिलगित बल्तिस्तान में सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि पीएमएलएन बमुश्किल सीटें निकालेंगे, और ये वजह नहीं है कि वो पॉपुलर नहीं है, लेकिन मैं समझती हूँ कि पीपीपी और पीटीआई को सीटें देने का इरादा कर चुकी हैं द पावर्स दैट बी, और मेरा ख्याल है कि वो इस वजह से बहुत ज़्यादा गुस्से में होंगी कि भाई लोगों का तो बैकिंग है मेरे पास। और वो वर्ड इस्तेमाल करती हैं, वो डायलॉग का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करती थ्रू आउट द इंटरव्यू, कम से कम मैंने जो देखा है उसमें डायलॉग का लफ्ज़ वो नहीं इस्तेमाल करती इंटरव्यूअर इस्तेमाल करती हैं। मरीम नवाज शरीफ डायलॉग का वर्ड इस्तेमाल नहीं करती, लेकिन वो एक बात कहती हैं कि जब उनसे पूछा जाता है कि लाइन ऑफ एक्शन क्या होगा, कैसे जाएगी ये हुकूमत, तो वो कहती है जैसे भी जाए, आज जाए, कल जाए, एक महीने बाद जाए, अवामी सैलाब। एंड सो शी हैज मेड इट वेरी क्लियर कि जो अवाम की जो पावर है दैट विल डिक्टेट कि किस तरह से, यानी कि अवामी सैलाब की जब आप बात करते हो, ये सिंबॉलिक भी हो सकती है बात, लेकिन इट कुड बी लिटरल ऑल्सो। एंड आई थिंक कि आपकी जो कीमतों जो महंगाई है, ये जो आज ये शुगर केस में जो रिलीफ कह दें या जो मामला ही ख़त्म हो गया है, ये चीज़ें गवर्नमेंट डिफेंड नहीं कर पाएगी, और गवर्नमेंट जो है वो बहुत वीक फुटिंग पे है। और इसकी एक सबसे बड़ी निशानदेही आज उन्होंने इस बात पे कर दी कि जो वो ब्लेम कर रहे थे मरियम नवाज को, वो ये थी लाइन पीटीआई की कि देखो बूट पॉलिशिंग करनी शुरू कर दी है, देखो ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ रुजू करना इन्होंने शुरू कर दिया, देखो ये भूल गए हैं जमहूरियत। इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान तरीके अनुसार इमरान और उसके माउथ पीसेस ये खुश हैं और ये इम्प्रेशन देना चाहते हैं कि मरियम का या जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट का जो बयानिया है वो फिजल आउट हो गया है, और वो इम्प्रेशन लोगों को ये देना चाहते हैं कि अब अगर हुकूमत आएगी मरियम नवाज की या पीएमएलएन की, तो वो एस्टेब्लिशमेंट की वजह से आएगी। तो मैं इसमें ये इशारा देखती हूँ कि पीटीआई नोस के दे आर फिनिश्ड, बिकॉज वो एक अपनी एग्जिट स्ट्रैटेजी प्लान कर रहे हैं कि अब अगर आई हुकूमत तो हम कहेंगे हमें तो एस्टेब्लिशमेंट ने उतारा, हमें तो गैर जमहूरी तरीके से उतारा गया, इन्होंने तो डील कर दी, इन्होंने तो पिंडी के साथ डील कर ली, इन्होंने तो पिंडी के साथ डायलॉग कर लिया, और जनाब इन्होंने तो मुझे देखा मेरे पीछे पड़े हुए थे कि इमरान को हटाओ, इमरान को हटाओ, इमरान से मसला है। तो एक्चुअली इफ यू थिंक अबाउट इट, तो पॉलिटिक्स इस किस्म की पेटी पॉलिटिक्स के वो एक्सपर्ट हैं कि मार्टर बन जाएं, शहीद हो जाएं कि जी देखा मैं क्या करता, एस्टेब्लिशमेंट ने मुझे निकाला, ये वो लाइन इस्तेमाल करना चाह रहे थे, और ये लाइन उनको आज के इंटरव्यू से मिली। वीडियो में नहीं मिलती वो लाइन, लेकिन ये इम्प्रेशन सुबह गया, और उनको आई मीन फुल मार्क्स टू द गवर्नमेंट टू यूज इट। व्हाई वुड दे नॉट यूज इट, दे नो कि दे नीड एन एग्जिट प्लान, दे नो कि वो बहुत कमजोर हो चुके हैं। लेट्स टेक योर क्वेश्चंस। आपका मैं कयूम बुरियो आई जी सिंध के केस पे आप क्या बोलेंगी? आई जी सिंध के केस पे हम बोल चुके हैं, पहले भी बात कर चुके हैं, जो मेन जिनकी कंप्लेंट है वो कैप्टन सफदर हैं और मरियम नवाज हैं, और शी इज़ नॉट हैप्पी विद इट, एंड ऑफ स्टोरी। सो उन्होंने बड़ा क्लियर लाइन दी है कि आप किसी छोटे मोटे अफसर के ऊपर उनकी कुर्बानी देके आप मेन जो प्लानर है और मेन जिसका जिसने इशू क्रिएट किया था उसको रफा दफा नहीं कर सकते। तो आई थिंक यस वी हैव सेड इट बिफोर के आई जी सिंध वाले इशू पे रिपोर्ट इज रिजेक्टेड। नानी भग अच्छा ओके वकास सुरानी, आप इलेक्शन
What have you noticed about me, Mukaddas? What have you noticed? Dr. Narendra, Adipal, hello to you too. Gulab bhej rahe. What have you noticed, Mukaddas? Likh bhi chuko. Spin kari walekum salamuna. अच्छा आपस में लड़ने शुरू हो गए मेरा ख्याल है. प्लीज पार्टिसिपेट एंड मोबिलाइज लर्नड लेडीज टू पार्टिसिपेट इन एक्टिव पॉलिटिक्स. दैट्स माय मिशन इन लाइफ जी. आपका मैंने अगर नाम नहीं प्रदीप आपका नाम पढ़ लिया मैंने. अशफाक अहमद अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. हाशिम लोन. हाशिम लोन देखो मेरा ख्याल है आपके घर में भी बड़ी बहनें होंगी. खाला होगी, फूफी होगी, नानी होगी, दादी होगी. मुझे समझ नहीं आती आप लोग जब ये बातें करते हैं. आई कांट यू नो टेल यू दैट. YouTube पर Google News देखने के लिए YouTube.com की सर्च बार में Google News TV टाइप करें. Google News के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए. YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए. आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा.